हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी फ्रेंड्स। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो मैं आपको बता दूं कि आपको हमारे चैनल पर गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड डेली वीडियो मिलती है और बिल्कुल सही मिलती है। इसलिए आप हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे कि आपको आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले। फ्रेंड्स, आज हम जिस रिक्रूटमेंट की बात करेंगे वो इंडियन रेलवे में सफाई वाले की वैकेंसी आई हुई है और आप इसमें किसी भी स्टेट से अप्लाई कर सकते हैं और 10th पास से आप इसमें अप्लाई भी कर सकते हैं। इससे पहले फ्रेंड्स, अगर आप हमारी वेबसाइट पर आना चाहते हैं तो मैंने इसका लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहां से आकर सभी डिटेल चेक कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, अब आप हमारी वीडियो देखकर 50 रुपये तक का पेटीएम कैश जीत सकते हैं। जीतने के लिए आपको इसी वीडियो में लास्ट में आपसे एक क्वेश्चन पूछा जाएगा, आपको उसका राइट आंसर देना है। अगर आपको राइट आंसर नहीं पता है तो आपको एक प्यारा सा कमेंट करना है और वीडियो को लाइक करना है, और जो विनर होगा उसका अनाउंस मैं संडे को कर दूंगा। फ्रेंड, जिसका रिक्रूटमेंट ऑर्गेनाइजेशन नेम है वो साउथर्न रेलवे की ओर से नोटिफिकेशन जारी हुआ है, जिसमें टोटल पोस्ट आपको 257 पोस्ट मिलेगी। टोटल जो पोस्ट नेम है तो सफाई वाले की इसमें वैकेंसी मिलेगी आपको। अप्लाई मोड तो ऑनलाइन मोड से आपको अप्लाई करना होगा। हु कैन अप्लाई, तो ऑल इंडिया कैंडिडेट इसमें अप्लाई भी कर सकते हैं, मेल और फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं। जो इसका पे स्केल रहेगा वो 18,000 रुपये पर मंथ रहेगा। जॉब लोकेशन जो आपका रहेगा वो ऑल ओवर इन इंडिया रहेगा। जिसमें एज लिमिट रहेगी वो 18 ईयर से लेकर 33 ईयर के बीच में आपकी एज होनी चाहिए। अगर आप SC/ST कैंडिडेट है तो आपको 5 ईयर की छूट मिलेगी। अगर आप OBC कैंडिडेट है तो आपको 3 ईयर की इसमें छूट भी मिलेगी। इसमें जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन रहेगा वो 10th पास होना आवश्यक है या फिर आपके पास समकक्ष होना चाहिए। इसमें जो एप्लीकेशन फीस रहेगा वो जनरल और UR और OBC के लिए 500 रुपये आपको पे करना होगा। अगर आप SC/ST PWD या फिर फीमेल कैंडिडेट है तो आपको 250 रुपये पे करना होगा। 28 जुलाई 2018 से स्टार्ट हो चुका है। जो लास्ट डेट रहेगी सबमिट करने के लिए 27 अगस्त 2018 से पहले आपको अप्लाई कर लेना है। जिसका सिलेक्शन प्रोसीजर रहेगा वो स्क्रीनिंग टेस्ट रहेगा और फिजिकल टेस्ट रहेगा। और जो जॉब है फुल टाइम कॉन्ट्रैक्ट बेस। अगर आप इसका फिजिकल देखना चाहते हैं तो आपको हमारी वेबसाइट पर ये भी मिल जाएगा। अप्लाई करने के लिए फ्रेंड्स आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आप इनकी रिक्रूटमेंट की वेबसाइट पर आ जाएंगे। आने के बाद आपको यहाँ से सबसे पहले अपना रजिस्ट्रेशन करना होगा और आपको यहाँ पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर प्रोसीड टू नेक्स्ट पेज इस प्रकार से करके अपना फॉर्म फिल कर लेना है। नोटिफिकेशन देखना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा। जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने इनका नोटिफिकेशन भी आ जाएगा। अगर आप फॉर्म फिल कर रहे हैं तो प्लीज़ एक बार इसको रीड कर लेना है। अगर फ्रेंड्स आपको कोई क्वेश्चन है तो वीडियो कमेंट बॉक्स में आप पूछ सकते हैं। अगर आपको लगता है कि वीडियो लाइक करने योग्य है तो लाइक करें, नहीं तो आप डिसलाइक भी कर सकते हैं। और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट किए हुए हैं तो प्लीज़ हो सके तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम।